दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Huawei P9 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसके नीचे दो पेच होते हैं, दोनों पेच खोल ले और इसका जो बैक कवर है ये खोल ले। तो दोस्तों पहली दफ़ा बैक कवर खोलना में ये थोड़ा सा सख्त होता है, तो आपने इसके साथ एहतियात करना है। बैक कवर खोलने के बाद इसका बैक को खींचना नहीं है, क्योंकि इसके फिंगर का जो रिबन का जैक होता है वो मेन बोर्ड पर लगा होता है। जैक उतार दे और इसकी सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद इसके जो लाउड स्पीकर वाला जैक होता है वो जैक खोल ले, और इसके हैंड फ्री वाला जो जैक होता है वो जैक खोल ले। एंटीना और चार्जिंग फ्लेक्स स्ट्रिप के जैक खोल ले, और इस पर जितने पेच होते हैं सारे पेच खोल ले। पेच खोलने के बाद इसका जो सब बोर्ड होता है उसको मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। उसके बाद इसके जो लाउड स्पीकर है ये बाहर निकाल दे। तो दोस्तों ये छोटा सा इसका लाउड स्पीकर होता है। अगर इसमें गर्द वगैरह चला गया है तो इसको साफ़ कर दे। अगर सफाई से ना हो तो फिर ये तब्दील कर दे। इसमें अब नया लगा ले, बिल्कुल उस तरह लगाना है जिस तरह इसमें लगा हुआ था पहला। उसके बाद इसमें सब बोर्ड लगा ले। इसके जितने भी जैक होते हैं सारे इसके ऊपर आने चाहिए, सब बोर्ड के ऊपर, इसके नीचे नहीं आने चाहिए। सब बोर्ड लगाने के बाद इस पर जैक लगा ले, लाउड स्पीकर वाला, हैंड फ्री वाला, चार्जिंग फ्लेक्स स्ट्रिप वाला और एंटीना केबल का जैक लगा ले। उसके बाद इस पर पेच लगाने हैं। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद सबसे आखिर में आपने इसकी बैटरी को कनेक्ट करना है। इसकी बैटरी को कनेक्ट कर दे और इसका बैक कवर में जो फिंगर होता है उसके रिबन का जैक मेन बोर्ड पे लगा ले और इस पर बैक कवर लगा ले। तो दोस्तों मोबाइल का जो पैनल है वो सबसे पहले आपने इस बैक कवर में उसका ऊपर हिस्सा रख देना है। उसके बाद नीचे हिस्से को थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये ख़ुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे डाल दे और नीचे से जो दो पेच होते हैं दोनों पेच लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।